साइंटिस्ट भी ये जानकर हैरान है कि इस बार की सर्दी में कोई बीमार ही नहीं होने वाला, क्योंकि आज मैं आपके लिए लाई हूँ वो नुस्खा जो आपके पड़ दादा दादी इस्तेमाल करते थे। छाती में जमा बलगम, सूखी खांसी, गले में दर्द सिर्फ एक दिन में खत्म हो जाएगा। सबसे पहले आपको एक खल बट्टे में लेना है थोड़ा सा अदरक, फिर एक टुकड़ा दालचीनी, एक इलायची, 3 से 4 लौंग और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर अच्छे से पीस लेना है। फिर पानी में थोड़ी धनिया डालनी है और एक टुकड़ा गुड़ लेना और जो मिक्स करके बनाया था वो डालकर उसको अच्छे से बॉयल करके पिए। 2 दिन के अंदर आपको फायदा दिखेगा। ये वीडियो अपने दोस्तों को जरूर शेयर करना।